कफ के लिए एक नया प्रोडक्ट आया हुआ है अडुलसा। मेरा नाम गोविंद कुमार जेके मेडिसिन में आपका स्वागत है। ठीक है, आपको पता था अडुलसा प्लस है जो कि कफ सिरप है। एक्चुअली पहले अडुलसा सिरप था जो कि आता था, अब ये आयुर्वेदिक है पूरी तरह। ये आप डॉक्टर की राय से ही लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक बार डॉक्टर से पूछ लीजिएगा लेने के बाद। इसका MRP 105 है। ये बहुत अच्छा सिरप है, आप कफ के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये मीठा है इतना है ना। इसमें आता है तुलसी, हल्दी, कंटकरी और भी जो है ये बहुत जल्दी असर करता है और आयुर्वेदिक फार्मूला के साथ इसको बनाया गया है। ठीक है, आप लोग देख लीजिए इसके अंदर क्या है। आपका देख सकते हैं फ़ोटो कुछ इस तरीके से है। ठीक है, आपको एक बार ये ज़रूर ट्राई करना चाहिए। मैं आपको दिखा देता हूँ अंदर से कैसा दिखता है। ठीक है, मैं कोई रिव्यू नहीं कर रहा हूँ लेकिन आपको मैं नॉर्मली दिखा देता हूँ। ये देख लीजिए, आपको दिन में इसको 2 बार लेना है, सुबह शाम। और अगर ज़्यादा आपको अगर 3 बार भी ले सकते हैं। ठीक है, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच।